messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो दोस्तों आज हम आ पहुँचे हैं धसकुड वाटरफॉल। और ये जो वाटरफॉल है दोस्तों सिरपुर रोड में स्थित है। आप सिरपुर जाएंगे, करजोल से जो सिरपुर जाने वाला रास्ता है उसी रास्ते में ही जो है वाटरफॉल स्थित है। और इसकी दूरी मैं आपको बता दूं, करजोल की जो इसकी दूरी है लगभग ये आपको पड़ जाएगा 40 से 45 किलोमीटर की दूर, और जंगलों के बीच से थोड़ा आपको आना पड़ेगा। और ये बरसात में ही आपको ये वाटरफॉल यहाँ पे मिलेगा। और वाटरफॉल की अगर हाइट की बात करें तो यहाँ पे लगभग 70 फुट ऊपर से यहाँ पे पानी गिर रहा है। आप यहाँ पे अत्यंत सावधानी बरतें दोस्तों यहाँ आने के बाद, क्योंकि काफ़ी फिसलन है और इसका आपको क्या है गिरने का चांस आपका यहाँ पे ज़्यादा है। अत्यंत सावधानी बरतें। और दोस्तों नियरेस्ट यहाँ पे आपका सिरपुर है। ये वाटरफॉल के करंट लोकेशन से आपको पड़ जाएगा 10 किलोमीटर। और अगर आप इस जगह पे आ रहे हैं तो सिरपुर जाना ना भूलें, वो भी एक बढ़िया जगह है। मैं बहुत जल्द जाऊँगा, वहाँ का वीडियो बनाऊँगा। और इसी रूट में आपको पड़ेगा चुरचुरिया, इसको वाल्मीकि आश्रम भी कहा जाता है। उसका भी वीडियो आपको बहुत जल्द मेरे चैनल में आपको देखने को मिलेगा। और इस वाटरफॉल की बिलासपुर से जो दूरी है लगभग 110 किलोमीटर के आसपास पड़ेगी दोस्तों। बिलासपुर से इस वाटरफॉल की दूरी काफ़ी सुंदर और शानदार झरना है। ये आप झरने का आनंद ले लीजिए, कितने ऊंचाई से पानी गिर रहा है दोस्तों। काफ़ी मज़ा आ गया मेरे को, तो बेहतरीन वातावरण यहाँ पे आके महसूस हो रहा है। उम्मीद करता हूँ देखने के बाद आपका भी मन इस जगह पे आने के लिए ज़रूर करेगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में जा करके कमेंट करके बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और अपने फ्रेंड को शेयर करना ना भूलें। और कर दीजिए लाइक का बटन को कर दीजिए प्रेस। इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। मिलते हैं आपसे दोस्तों ऐसे ही किसी और शानदार वीडियो में।